नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है सक्सेस थ्रिविंग चैनल में। दोस्तों, जैसा कि अभी इससे पहले मैंने हिंदी का मैटर डाला था, जो आज एग्जाम हुआ है 27 सितंबर जूनियर असिस्टेंट का। अब हमारे पास इंग्लिश का भी मैटर आ गया है, तो इंग्लिश का भी मैटर मैं अभी आप सभी को दिखा देता हूँ। आप उसको मैटर को देखकर अपना प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिन लोगों का आगे का एग्जाम है अगले दिन और उसके बाद। तो दोस्तों आइए देखते हैं इंग्लिश का मैटर को। दोस्तों ये है इंग्लिश का मैटर, देख लीजिए। ऊपर इंग्लिश टाइपिंग स्किल टेस्ट 30 वर्ड पर मिनट, 10 मिनट्स में। और यहाँ पे टाइप राइट द फॉलोइंग पैसेज, ए और बी लिखा है, रीटाइप द पैसेज इफ यू कंप्लीट वंस। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ से मैटर स्टार्ट है कम्युनिकेशन से। और यहाँ पे किसी स्टूडेंट ने जिसका एग्जाम था 1-2 लगा दिया है। ऐसा ही आप लोग भी लगा लीजिएगा, जैसे कि आप लोग लाइन में कोई कंफ्यूजन ना हो। जब आप लोग का टाइपिंग का एग्जाम होगा तो 1-2 ऐसे ही आप सब भी यहाँ पे मार्क कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, और नीचे आप देखिए यहाँ से मैटर स्टार्ट है और यहाँ से सीधे आपको टाइप करते जाना है। और यहाँ पे वॉइस, डिजिटल वॉइस। और फिर उसके बाद मतलब राइट साइड में आ जाना है। और राइट साइड में सीधे इसके बाद टाइप करना है आपको यहाँ से ऊपर से सर्विस, और फिर सर्विस से टाइप करते हुए पूरा इस लाइन को कंप्लीट करते जाना है। तो मैटर यहाँ पे समाप्त होता है वायरसेस पे। ठीक है दोस्तों, तो आपको मैं धीरे धीरे एक बार मैटर दिखा देता हूँ, आप स्क्रीनशॉट लेके अपना प्रैक्टिस कर सकते हैं। और दोस्तों जिन लोगों को ये पिक चाहिए, इसकी फ़ोटो चाहिए, तो वो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है, वहाँ से आप जाकर अपने टेलीग्राम से यही सेम फ़ोटो आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें सक्सेस थ्रिविंग चैनल को। बने रहें सक्सेस थ्रिविंग चैनल के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।